घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, माँ बाप बहुत परेशान रहते हैं, नेबुलाइज़र देते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं, हॉस्पिटल के चक्करें काटते हैं, फिर भी सर्दी खांसी बलगम सही नहीं होता है। आपको 2 पान के पत्ते लेने हैं, इसमें सरसों का तेल लगा करके अच्छे से तवे में सेक लेना है। सेकने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने पर जितना बच्चा सहन कर पाए, रात को सोने से पहले बच्चे के चेस्ट में इसको लगा देना है जिस साइड आपने तेल लगाया है। सारी की सारी बलगम खांसी सब ठीक हो जाएगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, एकदम इस तरीके को अपना के देखो, बच्चा सही हो जाएगा। आप 1 महीने के बच्चे से लेकर के 5 से 10 साल के बच्चों को ये यूज़ कर सकते हो। एकदम इसका साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है और आपको लगातार 2-3 दिन तक करना है। एकदम से रिज़ल्ट नहीं दिखेगा पर आपको कंटिन्यू करना है, इससे एकदम सही हो जाएगा आपका बच्चा।